और एक लाख चौबीस हजार पैगंबरों में आका करीम सलात वाम की जत के बाद इम्तियाजी शान हजरत सैदना इब्राहिम अलातम आपको हासिल है और आपका जिक्र खैर रहती दुनिया तक बाकी रखा गया और आने वाला महीना जो है ये ख़ासकर हजरत सैद इब्राहीम इब्राहिम व सलाम की एक प्यारी सुन्नत है और आपकी एक यादगार है जो कि पूरी दुनिया में तमाम मुसलमान अपनी अपनी इस्ताद के मुताबिक अपनी मोहब्बत के मुताबिक हजरत सैद ना इब्राहीम सलात सलाम की इस कुर्बानी के अमल को दोहराते हैं और हदीस मुबारक में ये बात मिलती है कि हज़ा के पहले दस दिन जो है पहला अशरा जो है उसमें इबादत बहुत ज़्यादा करनी चाहिए नवाफिल अदा करनी चाहिए और इन दस दिनों में रब तला को जो अमल सबसे ज़्यादा महबूब है वो है दस हाज़ को ख़ून बहाना मतलब कि रब तला के नाम पर कुर्बानी करना ये अमल अल्लाह इज़्ज़त को हज के महीना में दसवीं तारीख को सबसे ज़्यादा महबूब है और इसका अजर सबसे ज़्यादा है और इसी सुन्नत इब्राहिमी को ज़िंदा करते हुए तमाम आलम इस्लाम में तमाम मुसलमान अपने अपनी हैसियत के मुताबिक अपनी इस्तात के मुताबिक रब तआला के नाम पर कुर्बानियाँ करते हैं और जिन अहबाब ने कुर्बानियों के लिए जानवर लिए हुए हैं या जिन्होंने नीयत की है या जिनों के पास अभी वसाइल नहीं है अल्लाह ताला उनको वसाइल मुहैया फरमाए जो जो भी अहबाब कुरबानियाँ करेंगे अल्लाह रब्बुल रब्ज़त सब की कुरबानियाँ करना मकबूल मंजूर फरमाए हज़रत सैदना इब्राहीम अलैहि सलात वाम की सीरत के जिनकी हम सुन्नत अदा करते हैं उनकी सीरत का भी हमें इलम होना चाहिए जैसे हम दस हज को आपकी एक सुन्नत को अदा करते गए बड़े जोश व खरोश के साथ वैसे ही आपकी सीरत तजर्बा के कुछ और पहलू भी हैं जिन्हें हम सब को अदा करना चाहिए अपनी ज़िंदगी में उनको चलाना चाहिए और अपने ऊपर उनको चलाना चाहिए तो उन पर आज गुफ्तगू होगी सबसे पहली बात ये है कि इब्राहीम सलात वसलाम को रब त ने फ़रमाया कि इब्राहीम मेरा दोस्त है दोस्त ऐसे नहीं बन जाते हमारे जो दोस्त हैं जो हमारी दोस्ती है वो है एक गर्ज़ की बिना पर एक हमें उनसे मतलब होता है मकसद होता है किसी की दौलत देखकर उसके साथ दोस्ती लगाई जाती है किसी का स्टेटस देखकर उससे दोस्ती लगाई जाती है किसी की शक्ल सूरत देखकर उससे दोस्ती लगाई जाती है लेकिन ये दोस्ती जो है ये बड़ी ही बाकमाल दोस्ती है और हज़र सैदना इब्राहीम आ सलात सलाम की सीरत जो बयान की जाती है और कुर्बानी दस ज़ीज तक हज़र सैदना इसमाईल आ सलातम के गर्दन पर छुरी चलाने तक ये जितना भी वाक़ियात हमें बताए जाते हैं वो कहानी के तौर पर नहीं सुनने वाले ये हकीक़त है ये आसमान ने मंज़र देखा है कि एक दोस्त ने अपने दोस्त के कहने पर अपने ही लखते जिगर के गले पर छुरी चला दे ये दोस्त होता है तो ये वाकयात जो हैं ये हमें कुछ सबक देते हैं हम हर साल ये सुनते हैं लेकिन सिवाय कुर्बानी के और भी और किसी भी चीज़ पे हम अमल नहीं करते हज़र सैदना इब्राहीम अलह व सलाम जिस घर में पैदा हुए उस घर में बुत बनते भी थे और उस घर से बुत डिलीवर भी होते थे बिकते भी थे और हजरत सैदना इब्राहिम अलग सला जब आपने तबलीग का सिलसिला शुरू किया आपके अंदर नबूवत के जो असरात थे शुरू से ही तो आपने कभी बुतों की पूजा नहीं की आपने कभी बुतों को अच्छा समझा ही नहीं ये मैं अलमुख्तसर आपको इशारतन जो है ना ये मुकम्मल तफसील बताऊँगा ताकि इसमें से जो अहम बातें हैं जो हमें समझनी चाहिए जिस पर अमल करना चाहिए वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि हज़रत सैदन इब्राहीम सलात सलाम आपने कभी भी बुत की पूजा नहीं की हालांकि बच्चा नासमझ होता है वो घर में जो माहौल हो बच्चा वही फॉलो करता है लेकिन हज़र सैदा इब्राहीम अलात व सलाम आपने कभी भी बुतों की पूजा नहीं की जब आप थोड़े बड़े हुए तो आपके चाचा आज़र जो बुत बनाते थे उन्होंने जब देखा कि मेरा भतीजा अब बड़ा हो गया है थोड़ा समझदार भी हो गया तो आपकी ज़्यादातर बहस इसी बात पे होती थी कि चाचा इसको छोड़ दे ये तुझे कोई नफ़ा नहीं दे सकते तो खैर आपने तबलीग का सिलसिला जो था वो अपने घर से शुरू किया तबलीग का सिलसिला अपने घर से शुरू किया और ये नहीं देखा कि मैं अकेला हूँ मैं छोटा हूँ मेरी बात कौन सुनेगा या मुझे कोई तकलीफ़ ना दे दे, कोई नुकसान ना पहुँचा दे, सब चीज़ें पीछे वहदानियत का प्रचार किया आपने आपने ये बात की कि चचा ये बुतों को बनाना फिर उनको बेचना ये कहाँ की अक्लमंदी है ये कैसे खुदा हैं जिनको तुम बनाते हो और कहते हो कि खुदा ने हमें बनाया फिर ऊपर से ये भी बात करते हो कि हम खुदा को बनाते हैं ये कैसा खुदा है मैं तो उस खुदा को जानता हूँ जो वहदू ला शरीक है जिसने सब को बनाया लेकिन उसको किसी ने नहीं बनाया मैं उस खुदा को जानता हूँ तो घर से ये बात होती थी तो आपके चाचा ने एक दिन आपको बोला कि भतीजे बड़ा हो गया अब तो अब काम में मेरा हाथ बटाया कर मेरे साथ बाजार जाया कर ये बुत बेचा कर तुम्हें पता है ये बेच के कि हम अपने घर का जो है ना वो सर्कट चलाते हैं घर का गुजर बसर इन्हीं से चलता है लिहाजा तू भी मेरा हाथ बटाया कर मेरे घर में रहता गया, तो आपने बोला ठीक है आपने एक बुत पकड़ा उसको पहले गंदे पानी में गोते लगवाए फिर उसको घसीटते हुए ले जा रहे हैं और बुलंद आवाज से जैसे आज भी कोई चीज़ बेच रहा हो तो बुलंद आवाज से जो है ना उसकी क्वालिटी भी बयान कर रहा होता है और बता भी रहा होता है कि मैं फला चीज़ बेचने आया हूं मुझसे खरीद लो तो आप भी क्वालिटी भी बता रहे थे और साथ ये भी बता रहे थे कि मैं बेचने आया हूँ आप बुलंद आवाज से कह रहे थे सुनो लोगो क्या कोई ये बुत ख़रीदेगा जो अपनी हिफाजत नहीं कर सकता क्या कोई ऐसा बुत खरीदेगा जिसको मैंने गंदे पानी में डबोया वो अपने आप को बचा नहीं सका क्या कोई है इसको ख़रीदने वाला तो सब ने इनकार कर दिया कि भाई हम इसको क्यों खरीदें ये तो गंदा है ये तो गंदे पानी से आप इसको गोते लगवा के ले आ रहे हो आप इसको घसीटते हुए ले आ रहे हो तो हम तो नहीं इसको ले सकते तो हजरत सैदना इब्राहिम सलाम आपने सबसे पहला काम ही यही किया कि तबलीग अपने घर से शुरू की अब ये सारा वाक्य आपको पता है लेकिन यहाँ पर जो ख़ास बात है वो ये है कि तबलीग हमेशा अपने घर से शुरू होती है बाहर से नहीं होती हम कहें कि हम लोगों को तबलीग करें हम ये कहें कि हमारी बात सुनकर लोग उस पे अमल करें और हमारे घर में जो है उसके बरअक्स हो रहा हो तो हज़र सैदना इब्राहीम सलात सलाम की सीरत तजा जिसको ज़िंदा रखा गया जिनको दीन मोहम्मदी में याद रखा गया जिनको नमाज में भी याद रखा गया अल्लाह वाल मुहमदिन कमासब्राहिमा वाअ्राहिमा आपकी सीरत तयबा को जिंदा रखना और बाकी रखना और याद रखना और हमारे तक पहुँचाना इसमें सबक ये था कि सिर्फ कुर्बानी को कर लेना ही सब कुछ नहीं है और भी बहुत सारे पहलू हैं जिनको हमने समझना है और उस पर अमल करना है तो आप शुरू से ही बुतों के खिलाफ आपने कभी बुतों को अच्छा नहीं समझा आपने कभी भी बुत बेचने में अपने चाचा की मदद नहीं की और ना ही कभी उनकी तारीफ की हमेशा जो हक बात थी जो सच बात थी आपने वो की आपने ये भी ना देखा कि मैं अकेला हूं मैं क्या करूंगा जैसे हम परेशान हो जाते हैं कि यार मैं अकेला हूं मैं कोई अगर हक बात करूंगा तो मेरा क्या होगा उनका यकीन था जो मैं पिछले जुमा भी कह रहा था कि उनका यकीन था उनका ईमान मज़बूत था और इस, इस बात को वो मानते भी थे जानते भी थे और ईमान एक कामिल रखते थे कि जिस रब के कब्जा कुदरत में, में मेरी जान है उसके दीन का प्रचार मैं कर रहा हूं, वो मुझे कभी नुकसान नहीं पहुंचने देगा कोई भी बंदा मुझे मार नहीं सकता कोई भी बंदा मुझे हाथ तक नहीं लगा सकता क्योंकि इंसान की मुहाफे सबसे बड़ी जो है वो उसकी मौत है जो वक़्त से पहले नहीं आती जब वक़्त होगा तब आएगी ये इमाम शाह अहमद नूरानी रम् तल आप कराची के शहर में रहते थे कराची का शहर आपको पता है अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए हमारे शहर की भी हालात इसके बड़े ख़राब हैं अब भी हैं पहले भी थे तो आपको किसी ने मशवरा दिया कि आपने इस साल सियासी लेवल पे चौंसठ नशीसें हासिल की हैं इस्बली की आपको ख़तरा हो सकता है लिहाजा आप अपने साथ कोई गन मैन रखें ताकि आपकी कोई हिफाजत करे। आपने कहा मुझे ज़रूरत नहीं है इस बात की जिनका काम मैं कर रहा हूँ वो मेरी हिफाजत करना जानते हैं जिस रब के दिन का काम मैं कर रहा हूँ जिस रब का नाम मैं बुलंद कर रहा हूँ वो कभी मुझे ज़ाय नहीं होने देगा मुझे इन छोटे मोटे सिक्योरिटी गार्डों की ज़रूरत नहीं है उनका यकीन कामिल था उनका ईमान मज़बूत था लेकिन हमारा नहीं है हमारा ईमान यकीन मज़बूत नहीं है हम छोटी छोटी बात को लेकर डर जाते हैं बजाय ये सोचे कि हमारा रब हमारे लिए जो भी करेगा अच्छा करेगा हम वो सारी बातें छोड़कर हम अपनी सोच के मुताबिक जो है ना अपने आप को चला रहे होते हैं